back, so you are the Michelle Ball, and then the Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيع المذنبين ابي القاسم محمد اما بعد فقال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو اصدق القائلين يقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب صلوات عليه وعلى اله وصحبه اجمعين مالك ما شاء الله شعراء کی شادی لمبی فہرست ہے زیادہ کوئی لمبی چوڑی تقریر کی گنجائش نہیں ہے اور اس سے پہلے بھی ماشاء اللہ بہت ایک علمی تقریر آپ کے سامنے ہو چکی ہے بیان ہو چکا ہے لہذا اختصار مد نظر ہے آئے کریمہ اعلان کر رہی ہے کہ یقول الذین کفروا لست مرسلا یہ کافر کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول نہیں آپ اللہ کے رسول نہیں قل کفا باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب اے رسول آپ کہہ دیجئے کافر کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ اللہ کے رسول نہیں ہے اللہ کے پیغمبر نہیں ہے اللہ کے نبی نہیں ہے معاذ اللہ ان کا دعویٰ جھوٹا ہے ان کا دعویٰ غلط ہے تو ظاہر ہے کہ ہر دعوے کے ساتھ گواہ ہونا ضروری ہوتے ہیں کوئی دعویٰ جو ہوتا ہے مدعی جو ہوتا ہے مدعی یعنی دعویٰ کرنے والا مدعی کے ساتھ ساتھ گواہ ہونا ضروری ہوتا ہے آج بھی کوئی بھی دعویٰ کسی عدالت میں پیش کیا جائے فوراً کہا جائے گا گواہ پیش کیا اپنے دعوے کا گواہ پیش کیجیے مکان میرا ہے کا دعوے کا گواہ پیش کیجیے یہ جائیداد میری ہے دعوے کی گواہ پیش کیجیے تو بغیر گواہ کے کوئی دعویٰ نہیں مانا جاتا ہے یہاں پر مدعی رسالت ہے حضور سرور کائنات محمد مدعی رسالت ہے رسول اللہ تو اب گواہ بھی ہونا چاہیے کافر انکار کر رہے ہیں مشرق انکار کر رہے ہیں کہ یہ رسول نہیں ہے تو اب اللہ کی طرف سے اعلان ہوتا ہے کہ اے ہمارے رسول آپ کی رسالت کے لیے دو گواہ کافی آپ کی رسالت کے لیے دو گواہ کافی ہیں ایک خود اللہ ایک خود اللہ آپ کی رسالت ایک گواہ اللہ ہے ایک گواہ اللہ ہے اور دوسرا گواہ وہ ہے کہ جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے دوسرا گواہ وہ ہے کہ جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے پوری کتاب کا علم ہے جو عالم کل کتاب ہے وہ ہے دوسرا گواہ وہ ہے دوسرا گواہ ایک ہے اللہ دوسرا گواہ وہ ہے کہ جس کے پاس پوری کتاب کا علم ہے اب ظاہر ہے تفصیل تو نہیں ہو سکتی ایک روایت آپ کے سامنے پیش کر کے اور اس بات کو ثابت کرنا ہے کہ وہ دوسرا گواہ کون ہے وہ دوسرا گواہ کون ہے تو اس کے لیے روایت موجود ہے کہ مولا کائنات علی ابن ابی طالب مسجد کوفہ میں ممبر پر تشریف فرمائے اور آپ نے دعویٰ فرمایا مسلسل آپ کا دعویٰ رہتا تھا کہ سلونی سلونی جو پوچھنا ہے پوچھو جو پوچھنا ہے پوچھو طرح طرح کے سوالات ہوئے مولا سے یہ سوال ہوا کہ علی یہ بتائیے زمین سے سورج کی دوری کتنی ہے مولا علی سے یہ سوال ہوا یہ بتائیے زمین سے چاند کی دوری کتنی ہے مولا علی سے یہ سوال ہوا کہ یہ بتائیے کہ ڈائمیٹر سورج کا کیا ہے چاند کا ڈائمیٹر کیا ہے یہ بتائیے کون جانور انڈے دیتے ہیں کون جانور بچے دیتے ہیں طرح طرح کے سوالات ہو رہے ہیں مولا علی ہر سوال کا جواب دے رہے ہیں ہر سوال کا جواب دے رہے ہیں لیکن ایک مرتبہ ایک عجیب و غریب سوال ہو گیا جو مشکل بلکہ جرت کے جملے ضرور ہیں جرت کے جملے ضرور ہیں جو مشکل کشا کے لیے تھوڑا مشکل تھا
मैं तवज्जो चाहूंगा, मैं बहुत तवज्जो चाहूंगा। ताकि जुमले जलील पे लग रहे हैं आपको, बता दिया जमीन से सूरज की दूरी कितनी है, बता दिया जमीन से चांद की दूरी कितनी है, बता दिया सूरज का डायमीटर क्या है, बता दिया चांद का डायमीटर क्या है। दुनिया के हर सवाल का जवाब मौला ने दे दिया। लेकिन अब यहाँ पर जब मौला ने इरशाद फरमाया, जो पूछता है पूछो, एक शख्स खड़ा होता है, या अली आपका कहना है कि जो पूछना है पूछो, या अली मेरा भी एक सवाल आपसे है। मेरा तो दावा ही यही है कि जो पूछता है पूछो, तो लिहाजा जो दिल में पूछो, क्या या अली ये बता दीजिए, मेरे तवज्जो है, या अली ये बता दीजिए कि खुद आपकी निगाहों में आपकी सबसे बड़ी फजीलत क्या है। अब आपको जुमला समझ में आया होगा कि मुश्किल कुशा के लिए भी थोड़ा मुश्किल है आप तक। क्यों? इसलिए कि हम जैसे लोगों से अगर सवाल पूछा जाए कि आपकी सबसे बड़ी फजीलत क्या है, तो कोई कहेगा मैंने पीएचडी किया है, कोई कहेगा एमए फर्स्ट क्लास कर लिया है, कोई कहेगा खुदा ओहदे पर फायज हूं। तो हर एक इसकी एक दो फजीलतें हों, इसकी एक दो फजीलतें हो, उसके लिए बड़ा आसान जवाब फौरन बता दिया उसने कि ये मेरी फजीलत सबसे बड़ी है। लेकिन जिसकी फजीलतों का कोई शुमार ना हो सके, जिसकी फजीलतों की कोई हद ही ना हो, जिसके लिए रसूल इरशाद फरमा चुके हो कि अगर दरख कलम बन जाए, अगर समंदर लौटकाई बन जाए, और तीनों मिलकर हिसाब करना शुरू करें, कयामत आ जाएगी, मगर अली के फजाइल शुमार नहीं हो पाएंगे। एक सलवात भेज रहा हूं, जिसके इस हद तक फजाइल हो उससे पूछा जा रहा है कि या अली ये बताइए कि आपकी निगाहों में खुद आपकी सबसे बड़ी फजीलत क्या है। अब जब तक मौला जवाब दे, तो मजमे के जहन में तसव्वुरात आए होंगे कि देखिए अली क्या जवाब देते हैं। शायद ये कहें कि मैं काबे में पैदा हुआ, मेरी सबसे बड़ी फजीलत, बहुत तवज्जो, मेरी सबसे बड़ी फजीलत ये है कि मैं काबे में पैदा हुआ। शायद ये कहें कि मेरी सबसे बड़ी फजीलत ये है कि पुष्टि करने के लिए रसूल ने मुझे अपने शानों को सवार किया था और मैंने पुष्टि करी की थी। शायद ये कहें कि रसूल ने अपनी दुख्तर के लिए मुझे मुंतखब किया था। शायद ये कहें कि शबे हिजरत से बिस्तर के लिए मुझे मुंतखब किया था। शायद ये कहें कि फातेह बद्र में हूँ, फातेह उहद में हूँ, फातेह खंदक में हूँ, फातेह हुनैन में हूँ। हर एक के जहन में तसव्वुर आ रहा होगा कि देखिए शायद अली ये जवाब देंगे, शायद अली ये जवाब देंगे, शायद अली ये जवाब देंगे। लेकिन मौला ने मुस्कुराकर कहा, अब तूने सवाल कर ही लिया है तो जवाब भी सुन ले, अब तूने सवाल कर ही लिया है। बहुत तवज्जो, पढ़ा लिखा मजमा है, पूरा मजमा पढ़ा लिखा है, माशाल्लाह, पूरी तवज्जो चाहूंगा। अब तूने सवाल कर ही लिया है तो मेरा जवाब भी सुन ले, और इसी आये करीमा की तिलावत की, यकूलुल लजीन कफरु लस्ता मुरसला قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب। देख मेरी निगाहों में मेरी सबसे बड़ी फजीलत ये है कि जो वहदहु ला शरीक खुदा ने, अरे तवज्जो चाह रहा हूं, जो वहदहु ला शरीक खुदा ने अपने रसूल की गवाही के लिए मुझे अपना बराबर का शरीक बना दिया। सबसे बड़ी फजीलत, और आप याद रखें किसी की गवाही की जरूरत ही नहीं थी, अली की गवाही काफी थी रसूल के लिए, अली की गवाही रसूल के लिए काफी थी। क्यों? अभी मैंने अर्ज किया कि मैंने मकान के लिए दावा पेश किया, गवाहों की जरूरत हुई, मैं एक साहब पास पहुंचा कि जाके मेरी गवाही दीजिए। तो साहब मैं झूठी गवाही क्यों दूं, आपका मकान है ही। कह दीजिए साहब मकान की कीमत 50 लाख है, जिसे 1 लाख रुपए ये आपकी खिदमत में है। अब जैसे ही 1 लाख देखे आंखें चमकने लगी, उसमें 1 लाख मिल रहे हैं, जबान से यही तो कहना कि इनका घर है, जबान से यही तो कहना कि इनका घर है।
चलिए भाई आप इतना इसरार कर रहे हैं अब तो तालुकान को देखना है बहुत आपसे पुराने तालुकान है चलिए चलते हैं गवाही दे देते हैं मारो 1,00,000 रुपए मिले गवाही ने झूठी दे दी लालच में गवाही बहुत तवज्जो चाहूंगा लालच में गवाही लालच में गवाही झूठी गवाही क्या है क्यों दिए लालच में आ गए लालच में आकर झूठी गवाही लेकिन अगर लालची नहीं है अरे साहब 1,00,000 क्या 1,00,000 दीजिए मैं अपने यहां से हटने वाला हूँ फिर बेईमानी पर आमदा करो भला मैं और बेईमानी करूं अब जब उसको यकीन हो गया कि ये पैसों में बिकने वाले नहीं है क्या जरा सा एहतियात कीजिएगा आप उस तरह जाते हैं तो बीच में सन्नाटी सड़क पहुंची तो जरा से एहतियात से जाइएगा उस सड़क को आपके बच्चे स्कूल जाते हैं अकेले जाते हैं एहतियात से बच्चों को भेजिएगा आपकी जान भी खतरे में है आपके बच्चों की जान भी खतरे में अब उनकी समझ में आया कि भाई अगर झूठी गवाही नहीं दी तो हो सकता है मेरी जान खतरे में पड़ जाए हो सकता है मेरे बच्चों की जान खतरे में पड़ जाए अब उसने इशारे इशारे में बता दिया अगर गवाही नहीं दी तो तुम मार दिए जाओ अगर गवाही नहीं दी तो हो सकता है तुम्हारे बच्चों की जान खतरे में पड़ गई अब राजी हो गए अच्छा चलिए भाई किसको अपनी जान खतरी नहीं होती किसको अपने बच्चों की जान प्यारी नहीं होती गए झूठी गवाही दे दी इसका मतलब है झूठी गवाही दी जाती है या लालच में आकर या खौफ से या डर से झूठी गवाही दी जाती है ये दो चीजें हैं कि जिनकी वजह से इंसान किसी की झूठी गवाही देता है मौला अली का कौल चांद की तरह से चमक रहा है के इलाही मा अबतु का तमअन फी जन्नत बला खौफन बिन नार बल वजतु का अहलल इबादत फाबत पाने वाले तेरी उलूहियत की गवाही न मैं जन्नत की लालच में दे रहा हूँ न जहन्नम के खौफ से दे रहा हूँ क्योंकि तू अल्लाह है इसलिए मैं तेरी गवाही दे रहा हूँ तो जो अल्लाह की उलूहियत की गवाही न लालच में आकर दे न खौफ में आकर दे तो रसूल की रिसालत की गवाही न लालच में हो सकती है न खौफ तो सबसे कामयाब गवाही अगर किसी की है तो मौला कायनात अली इब्ने अबी तालिब विलादत के सिलसिले मैं फिर तो दो तीन जुमले उसके सिलसिले में करना चाहता हूँ आप देखें कि कुरान मजीद भी गवाह है हदीस भी गवाह है रिवायात भी कि जब जनाब ईसा की पैदाइश का वक्त आया तो जनाब मरियम बैतुल मुकद्दस जो अल्लाह का घर रखते थे जैसे इससे पहले खुद कुरान गवाही देता है कि जब भी जनाब जकरिया जाते थे तो जब वो दरवाजा खोलते थे गुजरे के दरवाजा तो अंदर जब पहुंचते थे तो जनाब मरियम के सामने खाना लगा हुआ था पूछते थे ए मरियम खाना कहाँ से आया तुम्हारे पास जनाब मरियम जवाब देती थी अल्लाह की तरफ से जन्नत से आया हुआ इसका मतलब है कि जब तक ये बैतुल मुकद्दस में जनाब मरियम रही जद्दत से खाना आता था इधर जनाब ईसा की विलादत का वक्त आया कुदरत आती है ए मरियम अल्लाह का घर छोड़ दो ये इबादत खाना है सजा खाना नहीं यहाँ ईसा की विलादत नहीं हो सकती जनाब मरियम को बाहर हटा दिया गया आई एक तरफ के सहारे वहां के ऊपर जनाब ईसा की विलादत हुई जनाब ईसा आगोश में है अब वो वक्त आता है जिस पर खाना आता था अब जनाब मरियम इंतजार कर रही हैं अब कोई दस्तरखान आए अब कोई खाना आए लेकिन अब आता है ना जब आता है पहले बगैर मांगे आ जाता था अब दस्तर सवाल दराज कर दिए कि पालने वाले वो खाने क्या हुए कि जो मेरे लिए आते थे विदाए कुदरत आई ये मरियम अभी अब किसी खाने का इंतजार न करो अरे जिस दरख्त के साय में खजूर के बैठी उसी को हिलाओ जो खजूरे गिरे वही खाओ जब तक आगोश में ईसा नहीं थे बहुत तवज्जो जब तक आगोश में ईसा नहीं थे
जन्नत से खाने आते रहे, इधर आगोश में ईसा आए, आते खाने बंद हुए। लेकिन वे आज कहती है कि जब जनाबे फातिमा बिनते हसन काबे के अंदर दाखिल हुई, मौला अली आगोश में आए, 3 दिन तक काबे में रही, तो क्या फाके से रही? रिवायत कहती है इधर आगोश में अली आए, उधर जन्नत के दरवाजे खुले, जन्नत का दस्तरखान सामने, ईसा आगोश में आए तो जन्नत के आते हुए खाने बंद हुए, अली आगोश में आए तो जो खाने नहीं आते थे वो आना शुरू हुए। बस फर्क यही है कि ईसा गैरुल्लाह को कहते हैं, अली गफुल्लाह को कहते हैं। लेना है, 3 दिन गुजर जाते हैं, उसके बाद दीवारे काबा दोबारा शक्त होती है, रसूलुल्लाह सामने खड़े हैं, एक चीख लाइए मेरे भाई को मेरी आगोश में दे दीजिए। जनाब फातिमा बिनते असद फरमाती है कि मेरे भतीजे मैं बहुत परेशान हूँ। क्या परेशानी की क्या बात है? कहा अभी तक बच्चे ने आंखें नहीं खोली, 3 दिन गुजर गए आंख नहीं खोली। रसूल मुस्कुरा कर कहते हैं चची मेरी आगोश में तो दीजिए। जैसे ही मौला अली आगोश रिसालत में पहुंचे, फौरन जैसे ही खुशबू रिसालत का एहसास हुआ, अली ने आंखें खोली, सबसे पहली निगाह चेहरे रिसालत पर डाली। रसूल ने सनद दी कि कसस्त नहीं बिन नजर, कसस्त तो काबिल इल्म, ए अली तुमने पहली निगाह के लिए मेरे चेहरे का इंतखाब किया, मैंने अपने सारे उलूम के लिए तुम्हें मुंतखब कर दिया। उसके बाद 2-3 जुमले करना है, उसके बाद अब मौला अली फरमाते हैं ए अल्लाह के रसूल इजाजत है कुछ पढ़ूं, इजाजत है कुछ पढ़ो, इजाजत मिली। मौला अली ने तौरात की तिलावत की, रसूल ने सनद दी कि मूसा से बेहतर पढ़ी, इंजील की तिलावत की सनद दी ईसा से बेहतर पढ़ी, जबूर की तिलावत की सनद दी दाऊद से बेहतर पढ़ी, कुरान मजीद की तिलावत की रसूल ने सनद दी कि जैसी तिलावत मैं करता वैसी तिलावत की। बस आखिरी जिक्र करना चाहता हूँ, माशाल्लाह शोरा यहाँ तशरीफ फरमा है, आप देखें कि जनाब मूसा पर तौरात नाज़िल हुई, वो साहिब किताब थे, उससे बेहतर कौन तिलावत कर सकता था? तो अगर यही सनद दे देते रसूल कि जैसी मूसा तिलावत करते थे वैसी तिलावत की, तो यही सबसे बड़ी सनद हो जाती। जनाब ईसा पर इंजील नाज़िल हुई थी, वो साहिब किताब थे, उससे बेहतर इंजील की तिलावत कौन करता? अगर सनद दे देते कि वैसी तिलावत की कि जैसी ईसा करते थे, तो यही बहुत बड़ी सनद थी। लेकिन ये नहीं फरमाया कि जैसी मूसा पढ़ते थे वैसी तिलावत की, जैसी ईसा तिलावत करते थे वैसी तिलावत की, जैसे जबूर की तिलावत दाऊद करते थे वैसी, बल्कि इरशाद फरमाया मूसा से बेहतर, मूसा से बेहतर, ईसा से बेहतर, दाऊद से बेहतर। अरे ये सनद क्यों मिली? मेरे का शोरा किराम यहाँ तशरीफ फरमा है, बहुत मशहूर मकूला है कि कलाम शायर बज़बान शायर ही अच्छा लगता है, कलाम शायर बज़बान शायर ही अच्छा लगता है। आज भी लोग मीर अली का कलाम पढ़ते हैं, बड़ी महारत से पढ़ते हैं, मगर क्या वही असर पैदा हो सकता है कि जब मीर अली खुद अपना कलाम पढ़ते थे? जिसके लिए बुजुर्गों से सुना है कि जब कलाम अपना पढ़ते थे तो जिधर इशारा करते थे जब पूरा मजमा उधर मोड़ जाता था, इस तरह से मशहूर हो जाता था मजमा, इस तरह से ट्रांस में आ जाता था मजमा। आज भी जोश का कलाम पढ़ा जाता है, मगर क्या वही जोश पैदा हो सकता है कि जब जोश खुद अपना कलाम पढ़ा करते थे? इसका मतलब यह है कि कलाम शायर बज़बान शायर ही अच्छा लगता है। बहुत तवज्जो रहे जनाब मूसा के ऊपर,
तो तौरात नाज़िल हुई थी, मगर कलाम किसी और का था, ज़बान मूसा की थी। जनाब ईसा के ऊपर इंजील नाज़िल हुई थी, कलाम अल्लाह का था, ज़बान भी ईसा की थी। जनाब दाऊद पर ज़बूर नाज़िल हुई थी, कलाम अल्लाह का था, ज़बान दाऊद की थी। कलाम में हकीकी असर उस वक्त पैदा होता है कि जिसका कलाम है ज़बान भी उसी की हो। अरे अब रसूल ने इसीलिए सनद दी कि अल्लाह का कलाम था और लिसानुल्लाह के जरिए से तिलावत हो रही थी, इसीलिए सनद दे दी। मूसा से बेहतर पढ़ी, ईसा से बेहतर, दाऊद से बेहतर, सलवात भेजो नाम। तस्करा ना होता तो मैं एक मिनट और न लेता हजरात के, लेकिन एक मिनट और चाहता हूँ आप हजरात के। आमतौर से तसव्वुर ये है कि मौला अली में है, वो रसूल की आगोश से जनाबे फातिमा बिनत असद की आगोश में वापस चले गए। लेकिन बुजुर्गों से सुनी हुई रिवायत आपके सामने पेश कर रहा हूँ कि उसके बाद मौला अली जो आगोश रसूल में आए हैं तो आगोश रिसालत उतरे नहीं। अब रसूल अपने घर ले गए, रसूल अपने घर ले गए मौला अली को। अब मौला अली की परवरिश लोहाबे दहने रिसालत पर हो रही है, पता अपनी जुमले लोहाबे दहने रिसालत पर परवरिश हो रही है। अब जाहिर है कि जहां भी बच्चा पैदा होता है तो बच्चा जिस घर में होता है लोग वही मुबारकबाद दिए जाते हैं। तो अब जो लोग मुबारकबाद देने जा रहे होंगे वो जनाबे मुतालिब के घर नहीं जा रहे, अब रसूल के घर जा रहे हैं। भाई मुबारक हो, भाई आपको मुबारक हो, आपको भाई मुबारक हो। और एक बहुत आम सा सवाल है जो इस मौके पर पूछा जाता है, वो आम सा सवाल क्या है? जब भी कोई किसी बच्चे की विलादत हो कहीं और जब भी कोई जाता है मुबारकबाद के लिए, तो एक कामन सवाल होता है, बहुत कामन सवाल, कि बच्चे की शक्ल किस पर गई, बच्चे की शक्ल किस पर गई है। उसके बाद गुफ्तगू होती है कि पेशानी तो दादा से मिल रही है, नाक तो मामू से मिल रही है, होंठ तो माँ से मिल रहे हैं, चेहरा जो है वो मालूम बाप से मिल रहा है, और अगर शक्ल घर वालों से न मिल रही हो तो ये भी गोलियां होने लगती है। बहुत तवज्जो चाहता हूँ, तो हमेशा जिस घर में बच्चे की पैदाइश होती है घर वाले से शक्ल मिलती जुलती। अब यही सहल सवाल रसूल के लिए मुश्किल हो गया था, इसलिए मुश्किल हुआ था कि अली जिस घर में पैदा हुए उसमें घर वाले की कोई शक्ल है ही नहीं, घर वाले की कोई शक्ल है ही नहीं। तो रसूल जवाब क्या दे, निदाए कुदरत आती है, ए मेरे हबीब हम आपकी मुश्किल हल किए देते हैं। अरे बच्चा जिस घर में पैदा होता है घर वाले से शक्ल मिलती जुलती होती है, तो ये रसूल क्यों नहीं कह देते कि चेहरा वजूल्ला है, आंखें ऐनुल्ला है, ज़बान लिसानुल्ला है, हाथ यदुल्ला है, सीना जंबुल्ला है, नफ नफुल्ला है। मैं सलवात भेज रहा हूं, बस आखिरी जुमले। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ने अली को अपनी तरफ मंसूब कर लिया, अल्लाह ने अली को अपनी तरफ मंसूब कर लिया। अब रसूल के लिए परेशानी पैदा होगी दूसरी, दूसरी परेशानी क्या पैदा हुई कि बड़ी दुआओं के बाद अली को मांगा था और जैसे ही अली आगोश में आए अल्लाह ने अपनी तरफ अली को मंसूब कर लिया। ज़बान मेरी, आंखें मेरी, हाथ मेरे, नफ्स मेरा, अपनी तरफ मंसूब कर लिया। तो अब रसूल ने सोचा कि जो चीज रह गई है वो जल्दी से मैं अपनी तरफ मंसूब कर लूं, सनद दे दी, या अली लहमो का लहमी दमो का दमी, ये अली तुम्हारा खून मेरा खून है, तुम्हारा गोश्त पोस मेरा गोश्त पोस है। और मौला अली झूले में लेटे मुस्कुरा रहे हैं क्योंकि मैं तो पैदा होते ही अपना नहीं रहा। अरे तवज्जो रहे, मैं तो पैदा होते ही अपना नहीं रहा, आधा अल्लाह ने अपनी तरफ मसरूफ कर लिया, आधा रसूलुल्लाह ने अपनी तरफ मसरूफ कर लिया। मगर जब कयामत तक ये फैसला हो गया, जब आधे अल्लाह अली के आधा
अली जो है अल्लाह के हैं और आधे अली जो है रसूलुल्लाह के हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो अली से मोहब्बत करेगा वो आधी मोहब्बत अल्लाह से होगी, आधी मोहब्बत रसूलुल्लाह से होगी, और जो अली से दुश्मनी रखेगा आधी दुश्मनी अल्लाह से होगी, आधी रसूलुल्लाह। इसके तफैल में हमारे गुनाहों को माफ फरमा दे, हमें नेक आमाल की तौफीक अता फरमा दे, हमें जो मरीज होने शिफाए अता फरमा दे, जो मखरूज हैं उनका कर्ज अता हो जाए, जो बे औलाद हैं उनको औलाद की नेमत से नवाज दे, जो बेरोजगार हैं उनको रोजगार अता फरमा दे, जो बारोजगार हैं उनको रोजगार में तरक्की अता फरमा दे, जहाँ जहाँ भी मुसलमान हैं उनकी हिफाजत फरमा, खसूसियत से जो दोस्तान मोहम्मद वाले मोहम्मद हैं उनकी जान माल इज्जत आबरू में पूरे माकूल रहे, दुनिया से दहशत गर्दी मिट जाए, दहशत गर्द खत्म हो जाए, और वो हुकूमतें और वो हुक्मरान जो दहशत गर्दों की सरपरस्ती कर रहे हैं पालने वाले उनको भी नीस व नाबूद कर दे, परचम इस्लाम सरबुलंद रहे, परचम कुफ्र और निफाक सरनिगू रहे, हमें उस वक्त दुनिया से न उठाना जब तक मोहम्मद आल मोहम्मद अलैहिस्सलाम हमारे किरदार हमारे अमल से राजी न हो जाए, पालने वाले हमारे आखिरी माह के सल्लु अलैहि वसल्लमू तस्लीमा।